हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल टेक्निकल महात्मा में। मैं हूं अमित और आज हम इस वीडियो की बात करने वाले हैं जो कि मेरे बगल में आप देख सकते हैं। इसे कैसे बनाएंगे इसी को हम जानेंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो चलिए वीडियो को बताते हैं कि कैसे बनाना है, क्योंकि ये ट्रेंड कर रहा था टिकटॉक में। तो आज मैं इसका ट्यूटोरियल लाने जा रहा हूँ। तो इस वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने के बाद कुछ भी पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स से वहाँ कमेंट कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे इंस्टाग्राम ID दिख रही होगी, वहाँ पर भी आ सकते, कुछ पूछना हो वो मैं बता दूंगा। तो चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते, लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करूंगा कि अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लीजिएगा, तभी मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। तो चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ना कोई भूत ना कोई आत्मा, आप देखते रहिएगा हमेशा टेक्निकल महात्मा। तो दोस्तों वीडियो बनाने के लिए मैं काइनमास्टर ऐप में आ गया हूं और कैसे बनेगी इसे ध्यान से देखते रहिएगा। अगर आपके पास काइनमास्टर ऐप है तो बहुत ही अच्छा, नहीं है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, प्लस पे टैप करना है और 9:16 सेलेक्ट कर लेना है। आपको एक वीडियो शूट कर लेना है खुले आसमान के नीचे। अगर आपका आसमान नीला है तो बहुत ही अच्छा। यहाँ से मीडिया में जाना है और जो आपने वीडियो शूट किया उसे सिलेक्ट करना है। तो मैंने वीडियो शूट किया, सिलेक्ट करता हूँ, ओके करता हूँ। कुछ इस प्रकार से मेरा वीडियो है। तो यहाँ पे आपको लगता है कि इधर का पार्ट यहाँ से बेकार है तो यहाँ तक हम छोटा कर लेते हैं। अगर आपको लगता है कि इधर यहाँ पे ख़त्म हो रहा है तो ऐसे करके छोटा कर सकते हैं। इसका साउंड ऑफ कर दीजिएगा ऐसे यहाँ पे। और यहाँ पे अब हमें क्या करना है, इसके साउंड के साथ में मैच करना है आपको। तो आपको एक वीडियो की लिंक मिलेगी, वहाँ से उस साउंड को डाउनलोड कर सकते हैं। और मीडिया में जाना है और यहाँ पे लेयर में जाकर मीडिया में जाना है और जो आपने डाउनलोड किया उसे सिलेक्ट करना है। तो वीडियो मैंने जो डाउनलोड किया है उसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे वीडियो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से शेयर पे चलता हूँ और एक्सट्रैक्ट ऑडियो करके वीडियो को डिलीट करता हूँ। और साउंड के साथ में मैच करने के लिए यहाँ पे हमें क्या करना है, एक कट यहाँ पे लगाना है, इस पर टैप करके शेयर पे जाना है और इसको स्प्लिट कर लेना है। और ये जो लेयर सेलेक्ट रहेगा इसको बैक चलते हैं और स्पीड कंट्रोल से यहाँ से इसको हम स्लो कर लेते हैं। जितना भी आपको स्लो करना है इस प्रकार से हम कर लेते हैं। तो कुछ इस प्रकार से चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे हो रहा है, सिंपल सा एकाएक स्लो हो गया। तो ऐसे करके स्लो मो कर सकते हैं। और स्लोमो करने के बाद एक इफेक्ट यहाँ पे देना पड़ेगा इस वाले लेयर में। यहाँ पे नीचे जाना है और कलर एडजस्टमेंट में जाकर इसको ऊपर कर देना है। कुछ लाइटनिंग इसमें बढ़ जाएगी जो कि अच्छा रहेगा और ओके करना है। यहाँ से अब आपको क्या करना है, इसका यहाँ पे शेयर बटन है, इस पर टैप करके इसको एक्सपोर्ट कर लेना है। एक्सपोर्ट के बाद हम फिर से मिलते हैं अपने। तो दोस्तों वीडियो को मैंने एक्सपोर्ट कर लिया। अब हमें करना क्या है, प्लस पे टैप करना है और यहाँ पे 9:16 फिर से सिलेक्ट कर लेना है। इस प्रकार फिर आएगा। अब हमें यहाँ पे मीडिया में जाना है और बैकग्राउंड में जाकर वाइट कलर को सिलेक्ट कर लेना है और फिर से बैक जाना है। और यहाँ पे एक लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ये पक्षी वाली वीडियो की है, और ले आइएगा और यहाँ डाउनलोड करने के बाद डाउनलोड फाइल से निकालिएगा। इसके बाद ओके करते हैं। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, बीच में आ रहा है तो इसे हम टैप करेंगे और यहाँ पे क्रॉप का ऑप्शन है, इस पर जाना है और इक्वल करना है। इक्वल करने के बाद थोड़ा ऊपर करते हैं इसको और इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं जो कि हम पूरा अच्छी तरह से आसमान में एक फिट आ जाए। इस प्रकार से करने के बाद यहाँ से ओके करते हैं। अब यहाँ पे क्या करना है, इसे थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं जितना तक मैंने कट किया था उस वीडियो के हिसाब से। तो इतना करने के बाद ओके करते हैं। अब यहाँ पे लेयर में जाना है, मीडिया में जाना है और जो वीडियो आपने काइनमास्टर से एक्सपोर्ट किया उसे सिलेक्ट करना है। तो वीडियो मैंने एक्सपोर्ट किया, इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे इसको फुल स्क्रीन करने के लिए इस पर टैप करके फुल स्क्रीन कर लेना है। करने के बाद बैक जाना है और यहाँ पे देखना है कि आपका कलर यहाँ से चेंज हो रहा है, यहाँ से चेंज हो रहा है। तो यहाँ से पक्षी वाली वीडियो आना था। तो यहाँ पे क्या करना है, इस पर सीजर पे जाना है और स्प्लिट एट प्ले हेड कर देना है इस प्रकार से और बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको क्रोमा की में जाना है और इसको इनेबल करना है। तो इनेबल करने से दूसरा गायब हो गया। यहाँ पे की कलर में जाना है और इसका स्काई रंग का चेंज कर लेना है कुछ इस प्रकार से और ओके करना है। तो इसे हम मिला लेते हैं थोड़ा इस प्रकार से। तो इस प्रकार से हो जाए। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, ओके करना है। तो मेरा वीडियो कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। अब यहाँ पे पीछे से भी एक आ रहा था, जैसे मैं चल रहा था सेम वैसा ही। तो उसे लगाने के लिए यहाँ पे इस पर टैप करना है और 3 डॉट पर क्लिक करके इसको डुप्लीकेट कर लेना है। डुप्लीकेट करने के बाद इस पर टैप करना है और यहाँ पे स्प्लिट जो मैंने फुल किया था इसको ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद बैक जाना है और इसको 3 डॉट पर जाकर सेंड टू बैक। सेंड टू बैक करने के बाद यहाँ से हमें क्या करना है, क्रॉपिंग पे जाना है और इसको थोड़ा छोटा इस प्रकार से हम कर लेते हैं। इतना करने के बाद बैक यहाँ पे इसको ऑन करना है और सेव में जाकर इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद बैक चलते हैं और इसको फुल कर लेते हैं। फुल करने के बाद बैक चलते हैं और इसे हमको जहाँ लगाना है वहाँ पे इसको हम फुल करके इस प्रकार से रख लेते हैं। तो यहाँ पे हम लगाते हैं इसको थोड़ा सा और बड़ा करके जो कि हमें देखने में अच्छा लगे। कुछ इस प्रकार से हम रख लेते हैं यहाँ पे। और अब हम वीडियो को दिखाते हैं कि आप मेरा वीडियो कैसा बना है। तो कुछ इस प्रकार से हो रहा है और ऐसा होने के बाद यहाँ से हमें इस प्रकार से आता हुआ नज़र आ रहा है।
तो इस तरह से ये वीडियो बनता है। और यहाँ पे एक वीडियो ख़त्म हो गया तो ये तो इतना बड़ा है, तो इसे हम छोटा करके ऐसे कर लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे इसको शेयर बटन से एक्सपोर्ट कर लेंगे। तो एक्सपोर्ट करने के बाद आप टिकटॉक में शेयर कर सकते हैं। तो आज का ट्यूटोरियल आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए थे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।